शाहरुख खान के पास काफी पैसा है पर वो आज तक प्राइवेट जेट नहीं खरीद पाए, पर अगर वो चाहे तो 5 मिनट में उसे खरीद सकते हैं, पर क्यों नहीं खरीद रहे। शाहरुख खान ने एक इंटरव्यू में कहा कि मेरे पास कई बार इतने पैसे आए कि मैं प्लेन खरीद लूं, पर जब भी मेरे पास पैसे आते थे तो मेरे सामने 2 रास्ते होते थे चुनने के लिए कि या तो मैं प्लेन खरीद लूं या फिर किसी बिजनेस में या किसी मूवी में इन्वेस्ट कर। तो वो पैसे वो हमेशा अपनी फिल्म में लगाते। पर ध्यान से अगर आप देखो तो आजकल क्या हो रहा है, कोई अगर इंसान 20,000 रुपए कमाता है तो वो एकदम जाके आईफोन ले आता है 5,000 की EMI। यहीं पर फर्क आ जाता है सोच का। कुछ चीज खरीदने में या कुछ अफोर्ड करने में दोनों बातों में काफी फर्क है। जो इंसान साल के 3 लाख रुपए कमाता है और 7 लाख रुपए की वो गाड़ी ले रहा है, आगे जाके उसे भुगतना पड़ता है।